May I have your attention, please? Train number 1, 2, 3, 6, 7 from Bhagalpur to Anand Vihar Terminal via Kanpur Central is arriving on platform number 7. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 1, 2, 3, 6, 7 भागलपुर से चलकर कानपुर सेंट्रल के रास्ते आनंद विहार टर्मिनल को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 7 पर आ रही है। May I have your attention, please? Train number 1, 2, 3, 6, 7 from Bhagalpur to Anand Vihar Terminal via Kanpur Central is arriving on platform number 7. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 1, 2, 3, 6, 7 भागलपुर से चलकर कानपुर सेंट्रल के रास्ते आनंद विहार टर्मिनल को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 7 पर आ रही है।